किसान बत्तख के सारे अंडों का ऑमलेट बनाकर खा जाता है। किसान का फिर भी पेट नहीं भरता है, तो किसान तोती को अंडे देने को कहता है। तोती डर के मारे बहुत सारे अंडे देती है। फिर किसान तोती के अंडों को खा जाता है। किसान का पेट भर जाता है, लेकिन अब किसान का पेट दर्द करने लगता है, तो किसान गुस्से से तोती को घर से निकाल देता है। तोती रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।